Bismillahirrahmanirrahim. For a quick intro, my name is Akifullah Khan. I am CEO of Dynamics Intermedia. Dynamics Intermedia is a multimedia production and event management company. We have worked on a lot of projects in multimedia, and recently we are working on a project for the promotion of tourism in Khyber Pakhtunkhwa. हम काफ़ी डिस्ट्रिक्ट्स डी खान से लेके चतराल तक हमने विज़िट किया है। इनिशियली हमारा प्लान नहीं था टू मेक वीलॉग्स, लेकिन हमारे काफ़ी ऐसे एक्सपीरियंसेस हुए हैं कि जो हमने सोचा है कि अगर हम बाकी लोगों के साथ शेयर करें तो इट विल हेल्प देम टू प्लान देयर ट्रिप्स वेरी वेल। अभी फर्स्ट वन हमारा वीलॉग जो है वो शिंगरी वाटरफॉल का है, और उसके बाद और भी वीलॉग्स अभी हम जिस तरह हम काम कर रहे हैं हम आपके साथ अपने वीलॉग्स शेयर करते जाएंगे। अभी फर्स्ट वन शिंगरी वाटरफॉल है, देन काकलश फेस्टिवल हम गए थे, उसके पूरे रास्ते का और सब कुछ वो आपके साथ शेयर करेंगे। उसके अलावा और भी अभी हैं कुछ हमारे वीलॉग्स जो कि आपको हेल्प करेंगे, क्योंकि हम जब सर्च करते थे कोई जगह तो पिक्चर्स में और गूगल में वो कुछ डिफरेंट लगती थी। स्पेशली शिंगरी वाटरफॉल में हमें बड़ा क्लियर पता चला कि पिक्चर्स में इट वाज डिफरेंट, जब ऑन द स्पॉट हम गए तो इट वाज टोटली डिफरेंट। डिफरेंट से मीन्स कि इट वाज ऑसम, इट इज़ वर्थ गोइंग देयर। तो चलते हैं पहले फर्स्ट वीलॉग, होप यू लाइक इट, और आप सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ साथ जो भी हमारे वीलॉग्स आएंगे आपके लिए, हमारे वीलॉग्स ज़्यादा फॉरेनर्स के लिए नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारे अपने लोग जो हैं वो इसको देखें और वो इसके मुताबिक इसे गाइडेंस ले और अपने ट्रिप्स प्लान करें। शिंगरी वाटरफॉल के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा। शिंगरी वाटरफॉल जो है ये मिंगवरा से तकरीबन 20 किलोमीटर्स नॉर्थ को आता है, और रास्ते में व्लॉग में भी आपको पता चल जाएगा। इसमें 20 किलोमीटर्स जो है ये गाड़ी में आप आराम से जा सकते हैं। रिमेनिंग जो थोड़ी सी जगह है आपको मतलब यू रीच द टॉप ऑफ द माउंटेन, कार आप वहाँ पे छोड़ते हैं, फिर वहाँ से आप नीचे उतरेंगे और ट्रैक करके, और वो बहुत खूबसूरत जगह है। सो लेट्स गो एंड सी शिंगरी वाटरफॉल। अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्वात में हैं, और स्वात में पहली डेस्टिनेशन हमारी हुई शिंगरी वाटरफॉल। अभी हम निकल रहे हैं यहाँ से, और ये एक होटल है, ये है बासित, वो है सईद। अस्सलाम वालेकुम सईद, चलें? लेट्स गो। Right now, two friends. One is our well-known guide Saeed, and a friend from Germany. Her name is Martina, yeah. And we are going straight to Shingri Waterfall, which is about 22 kilometers from main Swat. अच्छा जी, तो आपको शिंगरी जाने के लिए अगर आप मिंगोरा से जा रहे हैं तो कुछ ना कुछ खाने के लिए लेके जाना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे आपको नीचे वाटरफॉल पे कुछ सहूलियात नहीं है। और from here you can see the whole of Swat, the Swat River. This is Manglavar down there, and where we are standing, यहाँ पे बुद्धा का एक बहुत बड़ा स्टोन है, और ये जो सामने माउंटेन है इसके बेस पे जो रास्ता जाता है इट गोज स्ट्रेट टू मालम जबा। हम पहुँचे हैं टिंगरी टॉप, और यहाँ से इस तरफ नीचे जाएंगे तो होपफुली हमें वो नज़र आएगा। तो सी यू ऑन द अदर साइड।
worth coming. We have covered the Shingre waterfall. It's amazing, and now it started raining. We have to reach back to our car. This is really an amazing waterfall. You must come here, but try to come early in the morning so that you can have enough time